बिल्कुल ताज़ा तरबूज के खेत में बिल्ली, बैल और मेंढक आते हैं। बिल्ली, वाह, देखो कितने बड़े बड़े तरबूज हैं। बैल, यहाँ मज़ा ही मज़ा होने वाला है। मेंढक, चलो देखते हैं कौन सबसे बड़ा तरबूज ढूंढता है। तीनों दौड़ने के लिए तैयार होते हैं। मेंढक, तैयार, सेट, जाओ। मेंढक तरबूज के रास पर फिसल जाता है और तरबूज गिरने लगता है। मेंढक, अरे बहुत फिसल रहा है ये रास। बिल्ली, हाँ, देखो बिल्ली को संभालते हुए। तीनों मिलकर एक बड़ा तरबूज उठाते हैं। तीनों मिलकर काम करना सबसे अच्छा है। तीनों एक साथ बैठकर तरबूज के टुकड़े का मजा लेते हैं। बेल, बहुत मीठा और स्वादिष्ट। बिल्ली, मेंढक, दोस्तों, क्यों हम लड़ते हैं? आओ मिलकर खाएं।